तो ये हमारा DVDMA का 6283 सर्किट बोर्ड का एम्पलीफायर ये मैं बनाया हूँ। इसमें पहले 4440 का एम्पलीफायर था, इसको हटा के मैंने 6283 बनाया। आप यहाँ पे देखिए ये CD 6283 दिया है। आज इसका हम साउंड टेस्ट करेंगे, तो आपको पहले साउंड टेस्ट कराते हैं। ये हमारा स्पीकर 8 इंच का, और ये भी एक, और ये ऊपर वाला एम्पलीफायर का वीडियो भी जल्दी आएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो आज हम चलिए आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं। तो पहले इसमें हम ये अडेप्टर से लाइट सप्लाई देते हैं, तब इसमें हम सॉन्ग प्ले करेंगे। आप देखिए इसमें सनसनाहट आ रहा है। सुनिए अपने पसंदीदा भोजपुरी गाने मुफ्त में अनलिमिटेड डाउनलोड के साथ गाना ऐप अभी इंस्टॉल करें। अभी साउंड थोड़ा लो करके देखा हूँ। ये देखिए अब मैं इसका साउंड बढ़ाऊंगा। तो अब इसका हम बेस और ट्रेवल भी, अब इसका मैं बेस ट्रेवल चेक करके दिखाता हूँ। तो ये हमारा बेस, ये ट्रेवल। तो अभी हम बेस ट्रेवल हम लो कर दिया है। अब इसका वॉल्यूम बढ़ा के दिखाते हैं, और ये बेस बढ़ाते हैं। अब ये देखिए, अब इसका हम ट्रेवल बढ़ाएंगे। तो अब मैं आपको ऊपर वाला स्पीकर का थोड़ा साउंड दिखाता हूँ। और यहाँ पे मेरे 8 इंच का बूफर है। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, और
इसका पहले कैपेसिटर तो मैंने चेंज किया है, आप देख सकते हैं। ये डीवीडी का किट है तो ये काफ़ी पुराना है, और इसका साउंड आप पता कर लिए होंगे। तो चलिए